हेलो गाइस, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं मैडमैन एक्सपेरिमेंट। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम वेल्डिंग मशीन बनाने वाले हैं जो बहुत ही आसान है। इसे हम घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो में दिखाते हैं आप कैसे मिनी वेल्डिंग मशीन बना सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सो गाइस, तो हमें मिनी वेल्डिंग मशीन बनाने के लिए एक 12 वोल्ट की बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी, 2 नेगेटिव और पॉजिटिव वायर की ज़रूरत पड़ेगी और एक ख़राब हो जाता है उसी की सेल की ज़रूरत पड़ेगी। जो बड़ा वाला आता है उस सेल की ज़रूरत पड़ेगी और कुछ टूल की ज़रूरत पड़ेगी जो यहाँ पर रखे हुए हैं। तो इसी की मदद से हम मिनी वेल्डिंग मशीन बनाने वाले हैं। तो गाइस, हमें इस सेल में से जो है बीच वाला पार्ट आता है उसे निकालना पड़ता है। तो चलिए मैं इसे निकालता हूँ। तो गाइस, हमारा मिनी वेल्डिंग मशीन बन चुका है। हाथ थोड़े काले हो चुके हैं, इसके लिए सॉरी। चलिए अब हम इसे हमारे लोहे की प्लेट को वेल्डिंग करके आपको दिखाते हैं। सो गाइस, आपने देखा कि हमने कितनी आसानी से दोनों ब्लेड को एक साथ वेल्डिंग कर दिया। आप देख सकते हैं कितना मजबूत वेल्डिंग किया है। तो गाइस, आपको हमारा मिनी वेल्डिंग मशीन कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताना। और आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना यार। हमें सब्सक्राइबर की बहुत ही ज़रूरत है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।